मोस्ट अमेजिंग फैक्ट्स। दुनिया की सबसे गहरी जगह मैरियाना ट्रेंच है जो कि पैसिफिक ओशन में मौजूद है, जिसकी गहराई 36,201 फीट यानी 11,034 मीटर्स है। इजिप्ट को दुनिया का सबसे ओल्डेस्ट कंट्री माना जाता है। रिसर्चर्स का मानना है कि ये 3100 BCE से मौजूद है। दुनिया की सबसे बड़ी नदी नील है जो कि इजिप्ट में है, जिसकी लंबाई 6,853 किलोमीटर्स है, जो कि इजिप्ट समेत 11 मुख्तलिफ मुल्कों में बहता है। दुनिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक साइबेरिया में है, जिसका नाम लेक बाइकाल है, जो कि 5,315 फीट यानी 1620 मीटर्स गहरा है। दुनिया में सबसे ज्यादा जंगल रशिया में है। तकरीबन 2 अरब एकड़ जमीन फॉरेस्ट ने घेरी हुई है।